हेलो दोस्तों, मैं अरविंद आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने चैनल ट्रिक दुनिया अरविंद में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं करने जा रहा हूं कंपैरिजन बोAt पार्टीपल 60 का इंडोर वर्सेस आउटडोर, यानी कि आप लोगों को इंडोर में इसका साउंड आउटपुट कैसे देखने को मिलेगा और आउटडोर में इसका साउंड आउटपुट कैसा देखने को मिलेगा। दोस्तों कंडीशंस यही है कि आप लोगों को हेडफोन्स यूज़ करने हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, बेल आइकन प्रेस करना है। बस ये कंडीशंस आपके लिए है। हेडफोन्स तो जरूर यूज़ कीजिएगा ताकि आप लोगों को इसकी साउंड का आउटपुट कैसा रहा है सब कुछ क्लियरली सुनाई दे। यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा ब्लूटूथ का। और दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, ब्लूटूथ और मेमोरी कार्ड्स के साउंड आउटपुट में काफ़ी हद तक डिफरेंस रहता है। इस चीज़ का आप लोगों को भी पता होगा। मेमोरी कार्ड लगाने के बाद साउंड आउटपुट काफ़ी कमाल का हो जाता है। तो यहाँ पर मैं टाइम को वेस्ट ना करते हुए आप लोगों को दिखाता हूँ इस वीडियो को। और इस वीडियो में जो मैं आउटडोर लोकेशन पे यूज़ करूँगा उसमें डिस्टेंस काफ़ी दूर तक रखूँगा ताकि आप लोगों को ये कंफर्म हो जाए ज़्यादा दूर तक डिस्टेंस रखने पर भी क्या इसकी साउंड आउटपुट अच्छी आती है या बुरी। तो सारा कुछ आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। दोस्तों फिर भी हेडफोन्स जरूर यूज़ कीजिएगा ताकि आप लोगों को क्लियरली सुनाई दे। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। बोAt पार्टीपल की आउटडोर वीडियो बनाने जा रहा हूँ। इसका साउंड और बेस चलाकर दिखाऊंगा आपको। दूरी काफ़ी दूर से देखिए, मैं पास में हूँ। अब मैं दूर जा रहा हूँ, इससे मान लीजिए काफ़ी दूर देखने में आपको बहुत काफ़ी दूर होगा। दूर भी काफ़ी दूर हो जाऊँगा मैं। मान लीजिए कि बहुत दूर आ गया हूँ। अब इसका मैं वॉल्यूम बढ़ाऊँगा। देखिए अब आपके साथ देखिए यहाँ से दिखाई नहीं पड़ रहा है।